और ये जो आई लाइक इट। मैं सच बता रहा हूँ, मुझे थोड़ी देर में और चलाता ना करिए, और 10 मिनट लगाते। ये बैटरी लगा रहा हूँ, इसका पार्ट नंबर है ये। गुड मॉर्निंग इंटरनेट, मैं हूँ सौदिमान और आप हो मेरे यूट्यूब चैनल पे। और आज मैं अपनी बाइक को स्टार्ट कर रहा हूँ। काफी दिनों बाद आप लोग मिट्टी देख सकते होगे यहाँ पे, ठीक है। तो स्टार्ट करने से ये पता चल जाएगा कि इसकी बैटरी अब चेंज करने का टाइम आया कि नहीं आया, ठीक है। ये मैंने स्टार्ट करी। ए प्रभु ख्याल रखना। रुक जाओ बताता हूँ मैं। उससे पहले लाइक कि जब मेरी बाइक स्टार्ट नहीं हुई है तो फिर मैं बाइक पे कैसे आया, सब बताता हूँ। बहुत बातें आज मेरे पास करने के लिए, 2 मिनट दो बस, साइड में लगाने दो। तो भाई गर्मी आ गई है, हाफ शर्ट में आप लोगों को दिख रहा हूँ मैं। ये देखो हाफ शर्ट पहनी हुई है मैंने। फिलहाल ऐसा सीन है भाई। पहला तो भाई अभी है वेगस मॉल मूवी। भाई विशाल, शुभम, मैं और प्रियांशु भी आया भाई। बहुत ही बेहतरीन थी, पर पहले गया था काफी। अगर आप लोगों ने नहीं देखी है तो आप लोग देख सकते हो जाके मूवी। काफी ज्यादा वो हो गया था मैं, मतलब इमोशनल पेन को महसूस करते हुए, पता नहीं कैसे पर हुआ। फर्स्ट मूवी थी ऐसी जिसमें मेरे को महसूस हुआ कि पेन हो रहा है। अब आ जाते हैं दूसरे टॉपिक पे। दूसरा टॉपिक है भाई कि अभी कुछ दिन पहले मैं दोबारा गया था। आप लोग नहीं देखा तो देख सकते हो, पहले देख लो उसके बाद बात करते। 2 तो चीटी काटने हैं। और ये जो टायर है ना, इसमें वाइट स्ट्रैप लगी ना, जैसे वैसे में ही इतनी चौड़ी यहाँ तक। ख्याल से आप लोगों ने अभी तक देख लिया होगा। कुछ दिन पहले मैं दोबारा गया था अपने उसी पे ही जिससे मैं रैप वगैरह करा रहा था आजकल। तो कुछ नहीं, पैनल पे मैंने GT लिखवाया नॉर्मल सा, लोगों को दिखा होगा। पर मैं व्हाइट टेप करवाने वाला था, पर उस भाई ने ये बोला कि जो रिफ्लेक्टर है वो कागज के पेपर में होता है, तो रिफ्लेक्टर नहीं हो पाएगा, इस पे पन्नी हो पाएगी। जो मतलब जैसे ही पन्नी स्मोक वगैरह ऐसे में व्हाइट हो जाएगी। अगर आप चाहते हो तो मैं कर देता हूँ। उसने करा भी, पर मेरे को अच्छा नहीं लगा तो मैंने हटा दिया। ये हो गया दूसरा टॉपिक खत्म। अब आते तीसरा टॉपिक पे। तीसरा टॉपिक ये है कि भाई बाइक में मैंने आज डाल दिया बैटरी। मैं लगा रहा हूँ एमरॉन प्रो राइडर, ठीक है। ये बैटरी लगा रहा हूँ, इसका पार्ट नंबर है ये 14R, 48 महीने की है। तो ये लगा रहा हूँ, तो लगाते हैं। ठीक है, समझ रहे हो। एमरॉन डालेंगे जो डली भी आई है, और ट्रस्टेड ब्रांड है मेरे लिए ना एमरॉन। तो ये है तीसरा टॉपिक। और फिलहाल मैं अभी राइड कर रहा हूँ अपनी बाइक की, टेस्ट राइड ले रहा हूँ। और कुछ दिनों में राइड पे निकलेंगे हम। ऐसा मुझे क्यों लगता है मैं बताता हूँ। वो ये बात है कि अनिल भी आए थे द्वारका, संदीप भाई का कॉल आया था मेरे पास, तो हम मिले थे सेक्टर 21 में। तो भाई संदीप भाई, अनिल भैया द्वारका में, समझ रहे हो, फाइनली ले ही आए। मैं सच बता रहा हूँ, मुझे थोड़ी देर में और चलाता ना करिए, और 10 मिनट लगाते। तो मैं कहता यहाँ से ही कि राइड पे निकल जाते हैं इस तरफ जो भी हाँ, ये तो बात है, करोल बाग से दूर तो पड़ता है। उस टाइम पे जब मेरे पास फोन आया था कि मुझे कंफर्म नहीं था कि क्या बात है, किस लिए वो बुला रहे हैं। तो 2 टॉपिक बहुत ही बेहतरीन हुए। पहले आप लोग देखो, इतने मैं थोड़ा खींचता हूँ बाइक को। देखो भाई, अब ब्लॉग जो होगा वो अनिल भैया कंटिन्यू करेंगे, ठीक है जी। ये ना हो गया हमारा फाइनल। अब संदीप जी करेंगे इसका शुभारंभ। खोलो जी, बहुत बढ़िया। आई लाइक इट। ऑन भी करना है। हाँ, वहाँ से खोलो ना पहले। तो ये स्लो मोशन, ये क्यों स्लो मोशन कर रहे हैं? ऑन तो पहले ही करके रखा हुआ है। वो टेम्पर्ड वगैरह लगाना, टेम्पर लगाया ना उसको। ये फेक अनबॉक्सिंग, ये रियल है। अच्छा ये रियल एडेप्टर खरीदा है भाई। ये सही है। चार्जर भी ओरिजिनल ले लिया है। अभी संदीप जी कह रहे हैं भैया अपने से बदल लेना, जो आपने पोर्ट और निक्स का ले रखा है। एक और खर्चा नहीं मना किया उन्होंने चेंज करने के लिए। तो अभी तक आप लोग देख चुके होंगे कि संदीप भाई ने न्यू 16 प्रो। कॉन्ग्रेचुलेशन संदीप भाई, दोबारा से आपको बोल रहा हूँ मैं, कल तो मैंने बोला ही था। उसके बाद हम संदीप भाई के घर गए, हमने पार्टी मचाया, चाय टोस्ट भाभी जी ने बना के दिए थे भाई, बहुत टेस्टी थे, मज़ा आ गया था। फिलहाल मैं वहाँ से निकला, फिर मैं घर आया आराम से। अब ये नेक्स्ट डे है जिसमें आप मोटो व्लॉग देख रहे हो। तो बाकी बात हम घर पे जाके करेंगे। आज के लिए इतना ही है, क्योंकि मेरे को कोई प्रोडक्ट उठाना है, उसके बाद मेरे को वापसी जाना है। अभी कैमरा थोड़ा उल्टा लगा हुआ है, नीचे का फ्रेम ज्यादा आ रहा होगा मेरे ख्याल से। फिलहाल मैं अभी एक चीज करने वाला हूँ, ये इस वीडियो के लिए नहीं है, वो चीज है मेरे शॉर्ट्स वीडियो के लिए। शॉर्ट्स वीडियो जो मैं बनाता हूँ ना, उसके लिए। तो मैं उसके लिए वायर लाया हूँ, एक बल्ब लाया हूँ, एक होल्डर लाया हूँ, बल्ब होल्डर कहते हैं इसको, और एक लेके आया हूँ मैं ये मेल कनेक्टर, और 2 लाया हूँ पन्नियाँ, एक रेड और एक येलो। ये चीज तुम लोग शायद देख चुके होगे मे बी, ये ब्लॉग आने से पहले, या फिर नहीं देखा होगा। फिलहाल मेरे को एक काम करना है, ये जो वायर है, इस वायर को कहाँ कनेक्ट करूंगा मैं अभी, पर मेरे को वायर देखने वाले कितनी चाहिए।
ठीक है, समझ रहे हो? नहीं, तुम लोग नहीं समझ रहे हो। वायर तो देखो मैं कितनी ले लूँ, बहुत ज़्यादा बेटर है मेरे लिए। ठीक है, समझ रहे हो? नाइस यार, मेरे को भी आइडिया नहीं था कि इतनी अच्छी लाइट देगा। तो अभी साफ सफाई करते हैं, उसके बाद कंटिन्यू करते हैं। तो देखो भाई, अभी आप लोगों को समझ नहीं आ रहा होगा, पर हल्का सा शेड आ रहा होगा। ये मैंने क्यों किया है, शॉर्ट्स में तो पता चल जाएगा। शॉर्ट्स में आप जानना चाहते हो कि मैंने ये जो लाइट है, ये एक्स्ट्रा लाइट में कैसे करा है इसका, तो ये व्लॉग में पता चल जाएगा आप लोगों को। अगर आप लोग करना चाहते हो, ट्राई कर सकते हो। तो ये मैंने पहली लाइट, ये दूसरी और ये तीसरी। तो भाई ऐसा कुछ आ रहा है। अभी ये शेड ऐसा आ रहा है, देखो पिंकी शेड आ रहा है थोड़ा। अभी मैं पीछे का बल्ब ऑन कर लूंगा, पूरा सेटअप आपको दिखाता हूँ, एक सेकंड। तो भाई ऐसा कुछ फ्रेम आएगा मेरा। थोड़ा सा इसको बढ़ा दूं तो कुछ ऐसा है, ये पिंकी शेड। देखो मैं इसे अगर कवर कर लेता हूँ तो कुछ ऐसा आता था, पर अब ऐसा आएगा। तो देखो बुरा तो नहीं है। अगर मैं इसको थोड़ा सा सेट भी करना चाहूँ तो मैंने जिस तरीके से ट्राइपॉड पे लगाया ना, तो ये सेट भी हो जाएगा। देखो मैं हल्के हल्के कलर ले सकता हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। अगर मेरे को ज्यादा चाहिए तो मैं इस साइड कर सकता हूँ, जिससे मेरे पास ज्यादा कलर आ जाएगा। कभी कभार प्राउड फील करता हूँ मैं अपने आप पे, मजाक नहीं है, देखो मजाक नहीं कर रहा मैं, पर इन चीजों को करते हुए अपने आप पे बहुत प्राउड फील करता हूँ कि अपना पैसा बचा रहा हूँ। ये मात्र मेरा 100 रुपए में नहीं, 110 रुपए में हुआ है। 80 रुपए का बल्ब का जो होल्डर है वो 20 रुपए का, और 10 रुपए का इसका कनेक्टर, और जो ये वायर है ये मेरे पास रखी हुई थी, ये भी पे करे तो 150 रुपए, 30 रुपए की आ जाती है इतनी वायर। ठीक है, फिलहाल ये है भाई। आई विश कि अच्छा लग रहा हूँ। मैं भी अभी देखूंगा बड़ी स्क्रीन में, अभी मैं छोटी स्क्रीन में देख रहा हूँ तो इतना आइडिया नहीं लग रहा मेरे को, और मैं देखूंगा। और अगर मैं रिंग लाइट ऑफ कर देता हूँ तो ये कुछ ऐसा डार्क शेड, कोई भी अपनी एक खतरनाक स्टोरी सुनाते हुए कुछ मैं ऐसे साउंड करूंगा और ऐसे कुछ दिखेगा। और अगर मेरे को कोई प्रोफेशनल बात करनी है तो मैं रिंग लाइट अगर ऑन कर दूंगा तो मेरा शेड ये हो जाए। आई विश आप लोगों को समझ आ रहा हो। ओए हेलो हेलो, उठ जा। अबे स्कूटी लेके जानी, मजे मत ले यार। उठ रहा हूँ। कोई नहीं है घर पे तो क्या बोलते हो गाइस? आज तुम्हें मेरा मन नहीं है देने का, लेने का? लेने का। कोई नहीं, हम जबरदस्ती देंगे। आया तू है ना, हाँ तू लेने तो तू जा भी सकता है। अच्छा ओए, मजाक कर रहे हैं। अभी हमें स्कूटी लेके जाना है, ठीक है? तो भाई को रेडी करा रहा हूँ अभी। भाई फोन ही नहीं उठाते, साइलेंट पे रहता है फोन। अबे हटना भाई। हटना, क्या करे पी। चलो भाई, स्कूटी लेके जा रहा है, ठीक करवा रहे आज स्कूटी हम। तो भाई हमने नया छोटू रखा है अपनी दुकान पे, नेपाल से। अगर आप लोग चाहते हो कि आपकी इंटरनेशनल वॉशिंग हो व्हीकल, तो आप कांटेक्ट कर सकते हो मेरे दिए हुए नंबर पे। है विशाल? अभी स्कूटी धो रहे, स्टार्ट करवा के आए हैं। वो कार्बोरेटर जाम हो गया था इसका ना, एक्चुअली क्या होता, काफी टाइम से खड़ी थी ना, तो कार्बोरेटर जाम हो गया था। अभी वही अपनी गाड़ी, मतलब अपनी स्कूटी धो रहा है। फिलहाल देखते हैं कि क्या प्लान है आज का। तो भाई अपना आज का पूरा हुआ, ठीक है? काफी कुछ किया मैंने आज, और कुछ व्लॉग मिक्स भी था। एक सेकंड कॉल आ गया, तो भाई अभी कॉल निपटा के, मतलब कॉल निपटाई है, एक इम्पोर्टेंट कॉल आया हुआ था। फिलहाल ऐसा सीन है भाई, मेरे पीछे बल्ब देख सकते हो, तो काफी ज्यादा अच्छी लाइट है भाई। मैंने अभी तक शॉर्ट रिकॉर्ड नहीं किया, पर आप लोगों ने देख लिया होगा कि लाइट तो काफी अच्छी है। और ज्यादा लंबा भी नहीं खींचना चाहता मैं इस वाले ब्लॉग के लिए। ऐसा करते इस वाले ब्लॉग के लिए इतना लगता है, अगर अच्छा लगे तो लाइक कर दो, शेयर कर दो, सब्सक्राइब मार दो। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, और ख्याल रखें अपना, अगर अपना। बाय बाय। और स्कूटी स्टार्ट होने के बाद हम गए थे चाय पीने के लिए आलम, और अभी रात के बज रहे 12:30। अभी आया था थोड़ी देर पहले घर पे मैं। यशवंत कुछ नहीं, शूट कर रहा हूँ। इसके बाद क्या करना है यशवंत? चले रात काली करनी है भाई को तेरे।